दोस्तों, जब हम छींकते हैं तो जिस्म में दाखिल होने की कोशिश करने वाले बैक्टीरिया 160 किलोमीटर की घंटे की रफ्तार से बाहर आ जाते हैं। लेकिन ये इतना आम नहीं जितना ये लगता है। क्या आपको पता है, छींक रोकने से आपकी जान भी जा सकती है। किसी के छींकने पर उसे ब्लेस यू बोला जाता है। वो इसलिए क्योंकि छींकने के वक्त आपका दिल कुछ मिली सेकंड के लिए रुक जाता है। दोस्तों, अगर आप ज्यादा जोर से छींकते हैं तो आपकी पसली में फ्रैक्चर आ सकता है। अगर आप छींक को रोकने की कोशिश करते हैं तो आपके गले या सिर का ब्लड वेसल टूट सकता है, जिससे आपकी मौत भी हो सकती है। जब आप सो रहे होते हैं तब आप छींक नहीं सकते। अगर छींकते वक्त आप जबरदस्ती अपनी आंखें खुली रखते हैं तो आपकी एक आंख बाहर भी आ सकती है। महराज भैया, हम कोशिश करेंगे आँख खोल कर छींकने की। देखते हैं मेरी आँख बाहर आती है या नहीं।